वाह ये देखो येलो बस। वाह बच्चों इतने प्यारे येलो बस, ये तो मोटू पतलू का येलो बस है। वाह सुपर। अरे ये प्यारी गुड़िया, अरे तुम्हें क्या हुआ है? अरे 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 ये किसको रोक रही है? अरे नो नो नो, ये भी बस पे घूमने जाएगी। अरे रुको रुको, तुम्हारे लिए हम बस रुकवा देते हैं। ओहो नो, ये अरे तो गिर गई। अरे ऑटो सिंगी रिक्शा तुम्हारे लिए लेकर आते हैं। ओह वाह ये देखो इतना प्यारा ऑटो सिंगी रिक्शा। अरे ऑटो सिंगी रिक्शा कहाँ जा रहा है? ओ नो नो, ये देखो ये क्या है? ओ नो, ये तो जेसीबी। अरे जेसीबी कहाँ जा रहा है? अरे नो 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 नो, ये देखो ये तो बैल वाला गाड़ी में लड़ गया बच्चों। अरे तुम इसमें किस लिए लड़ गए? अरे इसको तो धक्का लगा रहा है। ये देखो अरे बैल कहाँ लेकर जा रहा है? नो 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 नो, ये देखो। अरे तुम ऐसे किस लिए कहाँ लेकर जा रहे हो इसको? अरे इसको बचाओ। अरे जेसीबी, ओह नो, ये देखो अपने दोनों लड़ाई कर रहे हैं। ओह नो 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 नो, ये मजा आ गया। वाह ये देखो बैल तो जीत गया, जेसीबी तो नीचे आ गया। नो नो नो, ये देखो अरे चलो चलो। ओह वाह ये देखो, अरे नो नो नो,